वॉच रिपेयर वाला। भद्रक नाम के गांव में पटनायक नाम का एक गुंडा था। उसका असिस्टेंट था अप्पू। पटनायक ज्योतिष में बहुत विश्वास करता था। उसके घर में एक घड़ी थी। किसी भी काम पर जाने से पहले घड़ी में टाइम देखकर ही निकलता था। एक दिन वो घड़ी बंद हो गई। ये देखकर पटनायक, क्यों अप्पू, घड़ी बंद क्यों हो गई है? स्वामी जी के कहे अनुसार 10:30 पर मुझे एक धनवान का अपहरण करना होगा, वरना प्लान फेल हो जाएगा। टाइम क्या है पता नहीं चल रहा है। इसको तुरंत ठीक नहीं कराया तो मैं तुम्हें मार डालूंगा। यूं चेतावनी देकर वो चला गया। अप्पू ने उस दीवार पर टंगी घड़ी को ऐसे वैसे हिलाने लगा। वो घड़ी फिर से चल पड़ी तो उसे वहीं टांग दिया। एक दिन पटनायक ने चुराए हुए हीरे की थैली को घड़ी के अंदर छिपा कर चला गया। अगले दिन घड़ी फिर बंद हो गई। ये देखकर अप्पू, हाय रे, दादा ने देख लिया तो मुझे मार डालेगा। इसे किसी तरह ठीक कराना होगा, यूं उसने सोचा। उसी गांव में एक वॉच रिपेयर की दुकान थी। का मालिक था कांशीराम। अप्पू घड़ी को लेकर वहां गया। भैया, इस घड़ी को तुरंत मरम्मत करो प्लीज भैया, जरा देखना क्या है। तुरंत बोलोगे तो कैसे? पता नहीं कौन सा पुर्जा खराब है, देखने से ही पता चलेगा ना। ज्ञान छोड़कर जाओ, देखकर बताता हूं। अप्पू ठीक है कहकर चला गया। कांशीराम ने उस घड़ी को हिलाया तो वो घड़ी फिर चल पड़ी। मूर्ख ने चाबी नहीं भरा और सोचता है कि घड़ी खराब है, इससे कम से कम 100 रुपए लेने होंगे कहकर उसे चाबी दिया। इतने में दूर से कांस्टेबल को साइकिल पर आते हुए देखा। बाप रे, ये यहां क्यों आ रहा है? इसे मैं क्या जवाब दूं? इतने में कांस्टेबल वहां पहुंच गया। क्यों कांशीराम, मेरी घड़ी का मरम्मत किया कि नहीं? अब तक कितने बार मरम्मत कर चुके हो ये समझ नहीं पा रहा हूं। थाने में घड़ी नहीं है तो एसआई साहब बहुत नाराज हैं। उन्होंने कहा है कि इस बार घड़ी बंद हो गई तो तुम्हें अंदर डालकर खूब पीटेंगे। उन्होंने ये भी कहा है कि अगर घड़ी ठीक नहीं की तो तुम्हें स्टेशन लेकर आओ। ठीक किया कि नहीं? भगवान, एक तरकीब है। ये घड़ी थाने की घड़ी जैसी ही है। यूं सोचकर, ये लीजिए, आपका घड़ी तो कब का तैयार पड़ा है कहकर अप्पू के दिए हुए घड़ी को कांस्टेबल को थमा दिया। घड़ी और हीरे नहीं मिले तो पटनायक चिंतित हो गया। तभी अप्पू ने बताया कि घड़ी को मरम्मत के लिए दिया है। बस पटनायक ने उसे खूब मारा। बाद में पटनायक और अप्पू दुकान पर आए। घड़ी कहां है पूछा। वो आप तक ठीक नहीं किया है, वो होते ही खबर कर दूंगा कहकर बड़बड़ाने लगा। पटनायक ने घड़ी को खोलकर अंदर ढूंढने के बाद, सच बताओ, तुमने घड़ी से चुराया है क्या? मार डालूंगा। दादा, मैं हाथ जोड़ता हूं, ऐसे ना करना। ये घड़ी आपकी नहीं है, आपकी घड़ी को थाने में दे दिया। ये सुनकर पटनायक चौंक गया। बाद में उसे एक उपाय सूझा। अगले दिन पटनायक और अप्पू भेष बदलकर एक घड़ी लेकर पुलिस स्टेशन पहुंचे। एसआई साहब, इनका नाम है डकोटा। ये अमेरिका से इंडिया आए हैं। दुनिया भर में इनका बिजनेस है। यूएसए में इनका एक वॉच कंपनी है। इनका बचपन इसी गांव में बीता। अपना प्यार जताने के लिए यहाँ स्कूलों में, दफ्तरों में, पुलिस स्टेशनों में अपने कंपनी की घड़ियां तोहफे के रूप में दे रहे हैं। वाकई आप बहुत अच्छे हैं डकोटा जी। इतने बड़े बिजनेसमैन होते हुए इस गांव को नहीं भूले। आप ग्रेट हैं। कांस्टेबल, उस पुराने घड़ी को उतारो और ये नए घड़ी को वहां लगाओ। कांस्टेबल पुराने घड़ी को उतार रहा था कि वो हाथ से फिसलकर नीचे गिर गया। उसमें से हीरे की थैली बाहर गिरी। उसे देखकर खुश होकर अप्पू, दादा वो देखो हमारे हीरे की थैली कहकर उसे हाथ में उठाकर, अरे मिल गया, मिल गया, हीरे की थैली मिल गई, अरे मिल गई कहकर नाचने लगा। एसआई को शक हुआ और दोनों के विग को पकड़कर खींचा तो वो निकल आए। अरे पटनायक, तुम तो शहर में हीरे की चोरी तुमने ही की थी। फिर पुलिस ने पकड़कर उन दोनों को खूब मारा। फिर जेल में पटनायक ने अप्पू को पकड़कर खूब मारा। आम वाला। एक गांव में अमरेंद्र नाम का एक आम बेचने वाला रहता था। वो एक ठेले में आम भरकर, आम ले लो आम, दशहरी आम, मीठा मीठा आम, आवाज देते हुए एक मंदिर के पास बेचता रहता था।
एक दिन अमरेंद्र के पास खड़ा हुआ आइसक्रीम बेचने वाला, अरे अमरेंद्र, ये आइसक्रीम बेचकर मुझसे तो एक परिवार नहीं संभाला जाता और तू दो दो बीवियों को कैसे संभाल पाता है? भाई, ये हुनर तो पैदाइशी है। हमारे खानदान में पीढ़ी दर पीढ़ी सबने चुपचाप दूसरी शादी की है। मेरे दादाजी की भी 2 बीवियां थीं, मेरे पिताजी की भी 2 बीवियां थीं। इतना ही क्यों, मैं मेरे पिताजी की दूसरी बीवी का बेटा हूँ। मेरे पिताजी ने तो इस बात को दोनों बीवियों से तब तक छुपाए रखा जब तक उन्होंने वसीयत नहीं बनाया था। इस बात से तो मैं अपने पिताजी को ही अपना आदर्श मानता हूँ। धंधा इस गांव में और परिवार पड़ोसी गांव में। आम बेचने का धंधा करता हूँ, पर कहता हूँ कि मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ। इस तरह दोनों को मैनेज कर रहा हूँ। पर दोनों घरों में शिफ्ट कैसे मैनेज करते हो भाई? मैंने अपनी बड़ी बीवी से कहा है कि एक हफ्ता यहाँ और एक हफ्ता मुझे मुंबई में काम करना पड़ता है, तो मुंबई शिफ्ट के टाइम पर दूसरी पत्नी के पास रहता हूँ। मुंबई पत्नी से कहा है कि मुझे एक हफ्ता यहाँ काम करना पड़ेगा और एक हफ्ता दिल्ली में। बस, तो दिल्ली शिफ्ट के टाइम पहले पत्नी के साथ। उसने अमरेंद्र को प्रणाम किया और, भाई तुम तो बड़ी पहुंची हुई चीज हो। अमरेंद्र उस दिन के शिफ्ट के हिसाब से पहले पत्नी श्रीदेवी के पास गया। अजी, ये क्या? आज तो आपके पास से आम की खुशबू बहुत ज्यादा आ रही है। अरे, आज हमारे कंपनी वालों ने आम के ठेलों के लिए एक नया सॉफ्टवेयर रिलीज किया है। उस सॉफ्टवेयर को टेस्ट करने के लिए आज सारा दिन मुझे आम के ठेलों के साथ ही रहना पड़ा। इसीलिए ये लो, तुम्हारे लिए कुछ आम लाया हूँ, तुम और बेटे खा लो। ये आपके कंपनी वाले भी हमेशा आम के फल के लिए ही क्यों सॉफ्टवेयर बनाते रहते हैं? अरे, हर रोज आपके लाए आम खा खा के हम तो तंग आ गए। ठीक है, अब कल मुझे मुंबई जाना है। मेरा लगेज तैयार है ना? अगले दिन शाम को धंधा बंद करने के बाद अमरेंद्र बैग लेकर दूसरी पत्नी माधुरी के घर गया। अजी, हर बार आप दिल्ली से ट्रेन में इसी ट्रेन पर आते हो ना? तो पड़ोसी कह रही थी कि इस टाइम तो दिल्ली से कोई ट्रेन नहीं आती। बकवास करती है, वो क्या जाने। इस टाइम पर आम के फलों से भरा हुआ स्पेशल ट्रेन आती है। उसमें हमारे कंपनी वाले मुफ्त आ सकते हैं। ठीक है, अब ये आते ही सवाल शुरू कर दिया तुमने। नहाने के लिए पानी रखो। डैडी, मेरे लिए क्या लाए हो? ये लो बेटा, तुम्हारे लिए बिल्कुल मीठा केसर आम लाया हूँ। क्या? इस बार भी आम? अरे, मुझे नहीं चाहिए। कहकर वो चला गया। इस तरह अमरेंद्र दोनों को मैनेज करता था। एक दिन श्रीदेवी और माधुरी एक कपड़े की दुकान पर गए। वे साड़ी देख रहे थे कि चिंटू माधुरी से, मम्मी, भूख लगी है। रुको बेटा, अभी तो दुकान में आए हैं, बाहर जाकर कुछ ले दूंगी तुम्हें। नहीं, मुझे अभी चाहिए। ये सुनकर श्रीदेवी माधुरी से, लगता है बच्चे को बहुत भूख लगी है। अगर आपको एतराज ना हो तो मेरे पास कुछ आम है। कहकर एक आम निकाल कर दिया। आम? दत्त, मुझे नहीं चाहिए। बड़ों से ऐसे नहीं कहते बेटा, गलत है। अब बुरा ना माना, मेरे पति हर रोज शाम को आम ले आते हैं, इसलिए ये आम के नाम से ही इसे खींच है। अच्छा, मेरे पति भी ऐसे ही हैं, हर रोज शाम को आम ले आते हैं। हमारे बेटे मिंटू को तो बस आम के बू से ही उल्टी आ जाती है। भाई, ये तो बड़ा अजीब इत्तेफाक है। हम दोनों के पति एक जैसी हैं। मेरे पति सॉफ्टवेयर इंजीनियर है। आपके पति क्या करते हैं? मेरे पति भी सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, मैंगो सॉफ्टवेयर सॉल्यूशंस में काम करते हैं। भाई, ये तो वाकई हैरानी की बात है। मेरे पति भी वहीं काम करते हैं, यानी दोनों फ्रेंड्स होंगे। आपके पति का नाम क्या है? हो सकता है वे एक दूसरे को जानते हो। कहने वाली थी कि उसका फोन बजा। मेरे पति फोन कर रहे हैं, जल्दी जाना होगा, फिर कभी मिलते हैं। कहकर चली गई। एक दिन श्रीदेवी अमरेंद्र से, अजी सुनो, वो पास वाले पवली क्षेत्र में पर्व चल रहा है, हमें आज आप वहाँ ले चलिए ना मंदिर में। आप भी कभी वहाँ नहीं गए, चलिए चलते हैं। नहीं गया? अरे, मैं तो रोज उसी मंदिर के बाहर खड़ा रहता हूँ। क्या बोल रहे हो आप उस मंदिर के बाहर कब खड़े रहे? अरे वही, मैं हर रोज सोचता रहता हूँ कि उस मंदिर को जाना है। चलो चलते हैं।
इस तरह वे मंदिर जाकर दर्शन करके बाहर आ रहे थे। तभी अमरेंद्र को माधुरी और चिंटू मंदिर के अंदर प्रवेश करते हुए दिखाई दिए। अमरेंद्र ने तुरंत श्रीदेवी के पीछे छिप गया। आपको क्या हुआ? मेरे पीछे क्यों छुप रहे हो? चुप चुप, यूं ही खड़ी रहो, वहाँ मेरी बॉस आ रही है। मुझे देखा तो बिना छुट्टी के मंदिर आने के लिए मुझे डिसमिस कर देगी। तभी माधुरी ने आकर श्रीदेवी से, हेलो, आपने मुझे पहचाना? बिल्कुल पहचानती हूँ, हमारे पति एक ही ऑफिस में काम करते हैं ना। और बाप रे, ये दोनों कब मिले? आज तो मेरी खैर नहीं, यूं सोचा। आपके पति आपके साथ नहीं आए? नहीं, उनको छुट्टी नहीं मिली, इसलिए हम दोनों ही आए हैं। हाँ, इनकी बॉस बहुत स्ट्रिक्ट है, इसीलिए उन्हें देखकर मेरे पति भी मेरे पीछे छिपे हैं। अच्छा, आपके पति यही हैं? तो उनसे पूछिए कि क्या वो मेरे पति अमरेंद्र को जानते हैं? अब तो मैं गया। क्या आपके पति का भी नाम अमरेंद्र है? अरे, मेरे पति का भी नाम अमरेंद्र है। एक ही कंपनी, एक ही नाम। हाँ, कुछ तो गड़बड़ है। माधुरी ने तुरंत अमरेंद्र को फोन किया। श्रीदेवी के पीछे छिपे अमरेंद्र का फोन बजा। श्रीदेवी उसके सामने से हटी। अमरेंद्र झुका हुआ था। आपके पति भी यही है ना? हाँ, यही है। अमरेंद्र उठकर, हम दोनों जुड़वा भाई हैं भाई, दोनों का नाम भी एक ही है और ऑफिस भी एक। श्रीदेवी और माधुरी ने गुस्से से उसे देखा। और धोखा देना चाहते हो? हमें क्या बेवकूफ समझा है? बताओ, और क्या क्या झूठ बोला है? तभी एक आदमी आकर, अरे भाई अमरेंद्र, क्यों आज आम का ठेला नहीं लगाया? बस दोनों ने मिलकर उसे खूब पीटा।